हेलो माय फैमिली, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सभी? आई होप आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। तो ये मेरे बड़े पापा है और मेरा भाई ड्राइव कर रहा था। हम जा रहे थे रामपुर क्योंकि आजकल घास काटने का सीज़न स्टार्ट हो चुका है, तो हम जा रहे थे मशीनें ठीक करवाने। फिर हम बीच में रुक गए थे क्योंकि पापा को पीएनबी बैंक में कुछ काम था। उसके बाद वहाँ से फ्री होके हम चल पड़े थे रामपुर की ओर क्योंकि हमें जाना था देवभूमि एग्रो मशीनरी रामपुर में, जो खोपड़ी में है। फिर हमें वहाँ जाके पता लगा जो मशीनें अगर आप इन्हें परचेज़ करते हो तो आपको इनके साथ 15 गिफ्ट्स मिलता है। प्लस अगर आप इनकी वीडियोस फेसबुक पे शेयर कर रखी है तभी ये आपको गिफ्ट्स देंगे अगर शेयर किए तो। उसके बाद हम लंच करने बैठ गए थे। फिर लंच करके फ्री हुए। फिर मेरा मार्केट में कुछ काम था तो हम मार्केट गए हुए थे। फिर हम घर की ओर आ गए थे। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। बाय।